दिस इज़ कृष्णा एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज के जो टास्क मैंने बनाए थे उसका मैंने लाइक 20% भी नहीं, हाँ तो कह सकते हैं 20% कम्प्लीट कर लिया है। लाइक मैथ्स का अभी मैं करने बैठा था क्योंकि मैथ्स का ना मैंने अभी स्टेट लाइन बस रिवाइज ही किया था। बोरा क्लासेस के जो नोट्स थे उससे फॉर्मूलेज वगैरह उसमें सब थे, क्वेश्चंस भी थे, तो वो थोड़ा बहुत देखा। उसके बाद हम बस मुझे ये वाला करना था, ये है ना, इसमें टॉपिक वाई क्यूज हैं नियम वाले करने थे मुझे भी, तो इनको करूँगा सबसे पहले तो। और फिर इसके बाद इसमें बहुत टाइम लग जाएगा, दिखता है कम लेकिन बहुत टाइम लग जाएगा। तो उसके बाद जितना टाइम बचेगा देखूँगा कि केमिस्ट्री करूँगा, फिर से फिजिक्स में मैंने पी वाई क्यूज कहाँ कर पाए। 2020 के टॉप पी वाई क्यूज 7-8 ही थे, वही किए थे अभी तो मैंने, वो भी ज़्यादातर बने नहीं थे। मतलब जैसे 8 थे तो 8 में से बन गए होंगे, लाइक 2 से 3 बन गए होंगे आराम से। यार इतना चलता है यार ना। तो यही था। और केमिस्ट्री का तो मैंने आज लिखा था इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री करूँगा। हाँ एक चीज़ यार, एक चीज़ तो ये देखो, रात को मैं कर रहा था और रात को ना नींद आ रही थी, इसलिए मैंने ज़्यादा नहीं किया। ये थोड़ी बहुत मतलब कर पूरा लिया, बट इसमें ना मैक्सिमम मैंने लास्ट के टिके लगा दिए थे, बस सॉल्यूशन देखा था। क्योंकि यार रात को ना नींद आ रही थी तो बन ही नहीं रहा था, मेरा मन भी, मेरे को मतलब चिड़चिड़ाहट सी हो रही थी अंदर की, क्यों बैठा हूँ भाई मैं। तो ये था, देखो इतने क्वेश्चन मुझे फिर से रीडू करने हैं या फिर कह लो देखने हैं, है ना। तो एक इसमें देखो मैंने कहीं लिखा हुआ, ये देखो, ये मेरी शिफ्ट का क्वेश्चन भाई लेजेंड यार। पी वाई क्यूज़ कौन कर, पी वाई क्यू से पेपर नहीं आ रहा भाई, पी वाई क्यू से भी आया था पेपर यार। अब पी वाई क्यू अच्छे से एक एक करोगे तब, है ना। ऐसा नहीं कि एक साल का कर लिया फिर जब पी वाई क्यू से पेपर नहीं आया तो नहीं आएगा, पूरा करना पड़ेगा तभी आएगा। तो यही था, है ना। और अब बस मुझे ये सब करना है, पी वाई क्यूज़ वगैरह हैं। ये कौन सा था, हाँ ये देखो, मैं करूँगा भी 24 से स्टार्ट करूँगा। स्ट्रेट लाइन के जैसे कितने सारे होंगे, लास्ट में सबसे यही है क्या, लास्ट में रुको दिखाता हूँ। ये शायद से ये तो थ्री डे है, इसके नीचे है, लास्ट में रहते थे यार, लास्ट में थे मैंने पिछली बार छोड़े थे ना इसलिए मुझे याद है। ये देखो 11 क्वेश्चन है ना, इसमें 11 हैं। और वेट दिखा रहा मैं, 2023 में भी शायद 10। ये पूरे नहीं है ना, पूरे नहीं, ये सिर्फ इम्पोर्टेंट, मतलब टॉप टॉप कहते हो, इम्पोर्टेंट नहीं। नहीं मैम क्या, मतलब टॉप भी हो सकते हैं, इम्पोर्टेंट दोनों ही हैं भाई। सर्कल के तो ऑब्वियसली काम है, इससे पता, हाँ इसमें 8। तो इसी साल थोड़े ज़्यादा बढ़ गए, नहीं तो वैसे कम ही आते थे। मतलब कॉन्स्ट्रक्शन वगैरह से भले 4 चैप्टर होते हैं लेकिन कम ही आते थे इस साल, मतलब। और पिछले साल 2025 में और इस साल 2026 में भाई दम से सवाल पूछा है, बहुत ज़्यादा है। तो ये भाई, मतलब मैं कॉन्वेक्स सेक्शन ना छोड़ के गया था, लेकिन सबसे बड़ी गलती थी भाई, इसके क्वेश्चन इजी रहते हैं भाई, भले कितनी कैलकुलेशन हो ना। कैलकुलेशन तो थ्री में भी जाना होता है, लेकिन इसके थोड़े बन तो जाते हैं लिप्स वगैरह। कॉन्वेक्स सेक्शन की बात कर रहा हूँ मैं, स्ट्रेट लाइन की नहीं कर रहा, इसके थोड़े टफ रहते हैं ना। तो यही था बस, तो बस यही था आज का ब्लॉग में, ना। और एक बार रिजल्ट आ जाए फिर देखते हैं यार कैसे क्या करना है। अभी कुछ फिक्स नहीं है यार, अभी तो परसेंट आ रहा है अच्छी आया तब जाके वरुण वैस पे शिफ्ट होऊंगा यार, अभी तो इसी को चलने दो। और वैसे भी मुझे ये तो करनी है, चाहे वरुण मतलब परसेंट आ अच्छी आएगी तब मेंस का तो करनी है ना साथ साथ। लाइक मैं रे ऑप्टिक्स और EMI छोड़ के तो मैं कुछ नहीं करता, लेकिन ना ढंग से नहीं थे कुछ, अब रोटेशन ये सब अच्छे से करूँगा। तो बस आज के लिए ये था। और अपना क्या आज पढ़ाई की सब कमेंट में लिख देना। तब तक की बाय।